theory as well, and it comes through the Jamaat's organization anyway. But there are so many books available there to purchase. These are some of the books of the promised Messiah, alayhi salam, which are in English. There is sometimes an excuse put forward that the English translations are not too many available. That's not true. There's immense work happening in the background, and alislam.org is being updated with these. And you can see there's a huge list of English translations of the books by Promised Messiah, alayhi salam. So the knowledge gained directly reading what he has written would have far great benefit by just listening to perhaps other questions and answers or other religious topics from others. So his books are also available. If someone can't read Urdu and can read English, the opportunity is there. These are some of the magazines and newsletters. Basically, these are magazines which are printed or published on alislam.org. For example, people who have come from Pakistan have a habit to read Al-Fazl, have a habit to read Ansarullah or Khalid or Tashheez. These are all available here. You can click them, you can read the current issue, go through them as simple as clicking pages, and it is all available there. And same with, there are other interesting, for example, if someone, you know, with Ansarullah or Khalid or Tashheez, these three magazines are, when you read them, it's something you can read very quickly. And you can perhaps go through the pages which you like most, rather reading the whole. And it would still enlighten you with more knowledge and with more interesting way, rather reading a thick book. So there is another opportunity to gain the same knowledge by reading through these great magazines. And these are still being published, and they're all available on alislam.org. And they are being updated very regularly, every month whenever they are published. Then, for example, Al-Fazl, I just clicked the page where all the Al-Fazl archives are. And basically, you can read Al-Fazl for each day, and it is always updated. And I've seen that it's been updated almost daily or every second day. And it has been uploaded on Al-Fazl's website. And you can click it and read it. And it is the same as reading. You can read some of the interesting topics there. There would be some news. You may be updated by some of the Elanat announcements at the end of the paper, which may tell you something, what has happened in Rabwa or elsewhere in Pakistan or elsewhere. So it has its own interest as a newspaper. And it is all available up here. I just clicked up Al-Fazl's I think I clicked on 10th March, so this is one of the screenshots of Al-Fazl available there. This is a magazine published, Al-Hilal, and it is also available there. This is for kids, basically for children. And you have the opportunity to show it to children and show them how, where is the shortcut for that. And they can just click there and just go through that. And they can go through a page or few pages and do it later, perhaps, but it's all available there. This is the front page of Khalid, and as of my last update, the February magazine of Khalid was up there with the front page covered there. This is the front page of February's Khalid. Now, the second part, what I want to discuss is about MTA. For MTA, I need to introduce a little bit about MTA first before I move further into what is available in MTA. As you all may know that MTA International emerged in 1994 with the aim of providing a positive alternative in the broadcasting world. MTA was the brainchild of our beloved Imam Hazrat Mirza Tahir Ahmad, Khalifatul Masih the Fourth, Rahmahullah. And ever since its inception, MTA has been a unique channel in many respects.
Its focus lies in producing programs that can be enjoyed by people of all ages at all times. It doesn't need to have a PG or general rating or other ratings required for that, just to be aware of our Australian audience who know about these ratings. It recognizes that television plays a significant role in the world and has accordingly devoted itself to applying this influence positively for the purpose of educating its viewers. MTA's future is not dependent upon commercial sponsorships or license fees, thus allowing it to concentrate on producing a variety of programs on a range of subjects for its viewers in all parts of the world without sacrificing any standards. MTA offers quality family viewing right across the globe. It broadcasts internationally in up to 8 languages simultaneously and features programs focusing on different cultures of the world and the environments in which they exist. MTA has also kept pace with technology and broadcasts in both analog and digital. MTA features many thought-provoking discussions and programs on issues of great relevance to society, with some of MTA's programs being unmatched in their high level of quality. One of the key features of MTA is that we stay connected with our beloved Imam, Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz, with MTA. If you look at MTA's official website, mta.tv, basically, if you're traveling, you can even view MTA from that website. But if you have the opportunity, as you're living in your homes and you have dish antennas and you have the opportunity, you can stay connected by listening into the Friday sermons of our Imam Ayyadullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. You can listen into his speeches at different occasions, as recently as on a peace conference recently in England. A great speech warning the world of Third World War. You can listen into his Jalsa Salana speeches. So it is all available, as the prime part of that, the channel is Hazur Ayyadullah Ta'ala's communication to us, and we be viewing him and taking guidance from him. Then there are some interesting programs which are also available on the website. For example, recently there are programs Rahe Huda, Faith Matters, Beacon of Light, and many others. And Huzoor Ayyadullah's class with Waqfeen and Noor, where in a very informal and frank way, different questions are asked, and there's a particular proceeding of the class, and you find very interesting topics. The YouTube channel of MTA has also have an interesting search method there. You can search topics there by putting as simple as that. You put Jesus there, and you'll come up with question and answer sessions on Jesus, on any topic covered in Faith Matters, or by Hazur Ayyadullah Ta'ala, or Khulafa-e Kiram before our current Imam. Any topics covered would come up as simple as that, as on that search, where this on this particular page of that YouTube's MTA channel. So it is very simple to use. You can listen in to what has been said in those programs. You can listen in to what Hazur Ayyadullah Ta'ala or Hazrat Khalifa Rabi Rahimullah has said in any of his their question and answers. So MTA involves itself in all aspects of television, from production through to transmission. It uses state-of-the-art equipment in filming, editing, and enhancing its programs. MTA remains at the forefront of the television industry, with most of its broadcasts being in digital. It also seeks to promote new talent and explore new ideas.
MTA has, the most interesting part of MTA is that MTA has studios throughout the world that contribute towards the international flavor of the channel. This diversity in MTA programs reinforces its status as a truly global channel. And as you all may know, we have branches here as well. We have chapters here as well. And some people are doing really good job by producing such work and sending it to MTA. And it's all been broadcast. And the diversity, the one particular element of diversity which can be attributed to Australia is also presented on MTA International. MTA does not differentiate between adults and children on the principles of its programming. And all programs are carefully produced and selected to ensure that MTA continues to achieve its objectives. The range of programs on MTA has something to offer our viewers wherever they may be. As we progress, we are expanding the choice of subjects being covered to match the diversity of our audience. This is what MTA says. So why not tune in? So why not tune in and see for yourself the world of MTA? MTA transcends geographical boundaries and requires no subscriptions from its viewers, as said earlier. And apart from Urdu, MTA is also broadcast in English, Russian, Arabic, French, German, and Turkish, and I would say Indonesian as well. As said, MTA also has global programming. A wide spectrum of topics is covered on MTA. Discussion programs, in-depth documentaries, touch upon political, social, and religious issues. There are wildlife programs, cooking programs, computing, regularly broadcast to cater for different tastes and interests, and in different languages. Sometimes you tune into Indonesian programs. There are very interesting programs coming up, although can't understand, but still very interesting. Language classes that help viewers to improve their linguistic skills, which include Chinese, Urdu, Norwegian, Indonesian, I'll name a few. So we have this opportunity where we can utilize the physical being of MTA, what we got at our homes, and also what is available online through search engines to improve our knowledge and enlighten ourselves. And also, we can easily give links on certain questions and answers to our non-Ahmadi friends who are under Tabligh. So these all resources are basically a ni'mat, a blessing of God Almighty on us. And we must pay our gratitude to God Almighty to provide such means as he has promised in the revelation to promise Messiah al-Islam that I shall cause thy message to reach the corners of earth. So I pray that may Allah enable us to utilize these resources by all means. Jazakumullah. ये पानी पिलाने की इंतजाम किसका है क्योंकि लोग काफी गर्मी में बैठे हुए हैं ना काफी देर से पानी नहीं पानी का इंतजाम करें पढ़ना कितने किधर है किताब लो तो वो सुनाए चांद शेर हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम की या खलीफ़तुल मसीह के बहुत सारे लोग परासा साहब को नहीं जानते इसलिए कभी कभी नाजल होते हैं ना पहले यही पढ़ता था हमारे सारे बस पहला सेशन में भी और आखिर में भी अब तो अल्लाह के फजल से बहुत सारे हैं ना तरह तरह के नज़म
पढ़ने वाले आ गए, दुरे समीन से ये चंद अशार अमीर साहब के हुक्म के मुताबिक हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलाम के मंजूम कलाम से। वो पेशवा हमारा जिससे है नूर सारा, वो पेशवा हमारा जिससे है नूर सारा, नाम उसका है मुहम्मद, दिलवर मेरा यही है, वो पेशवा हमारा, सब पाक है पयंबर एक दूसरे से बेहतर, सब पाक है पयंबर एक दूसरे से बेहतर, लेकस खुदाए बरतर, खैरुल वरा यही है, वो पेशवा हमारा जिससे है नूर सारा, नाम उसका है मुहम्मद, दिलवर मेरा यही है, पहलों से खूब तर है, खूबी में एक कमर है, पहलों से खूब तर है, खूबी में एक कमर है, उस पर हर एक नज़र है, बदरुद जा यही है, वो आजशाहदी है, वो ताज मुरसली है, वो तैयबो अमी है, उसकी सना यही है, हक से जो हुक्म आए सब उस ने कर दिखाए, जो राज थे बताए, नेमुल अता यही है, वो पेशवा हमारा जिससे है नूर सारा, नाम उस का है मुहम्मद, दिलवर मेरा यही है, वो पेशवा हमारा। उस नूर पर फिदा हूँ
उसका ही मैं हुआ हूँ, उस नूर पर फिदा हूँ, उस नूर का ही मैं हुआ हूँ, वो है मैं चीज़ क्या हूँ, वो है मैं चीज़ क्या हूँ, बस फैसला यही है वो पेशवा हमारा, जिससे है नूर सारा, नाम उसका है मुहम्मद, दिल भर मेरा यही है वो पेशवा हमारा। जज़ाकअल्लाह, जज़ाकअल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाराज़ है ना, वो भी रिलीवेंट होनी चाहिए। ये तो नात पढ़ी जा रही है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुतल्लिक पढ़ी जाए तो बहरहाल उसे तेरे दुरूद शरीफ जो है ना वो पढ़े। और दुरूद शरीफ की कई शक्ल है, जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम आए तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहे, ये भी दुरूद का एक हिस्सा है। इसका ख्याल रख के फिर नाराज़ है ना वो फिर लगे। अच्छा, अब तकरीर है अहमदियत इन द सर्विस ऑफ द होली कुरान, खिदमत कुरान, इस मौजू पर तकरीर करेंगे मुकर्रम जावेद सदर चौधरी साहब, सदर जमात अहमदिया मेलबर्न। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। अश्हदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अश्हदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु, अम्मा बाद फऔज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थोड़ा सा आगे होके बोलना पड़ेगा। जमालो हुस्न कुरान नूरे जाने हर मुसलमान है, कमर है चांद औरों का हमारा चांद कुरान है। मोहतरम अमीर साहेब और मौजूद हाजिरीन जलसा, जैसा कि मोहतरम अमीर साहब ने बताया कि आज मेरी तकरीर का मौजू है अहमदियत इन द सर्विसेज ऑफ होली कुरान, कुरान करीम और जमात अहमदिया की खिदमत। कुरान करीम अल्लाह ताला का एक ऐसा सहीफ़ा है जो ज़िंदगी के हर शोबा पर हावी है। इंसानी ज़रूरत का कोई ऐसा बयान नहीं जो इसमें मौजूद ना हो। ये वो इल्म व मारफत का ख़जाना है जिससे हर ज़माना में नए नए उलूम निकलते रहे। कुरान करीम अल्लाह ताला की वो आखिरी किताब है, वो आखिरी पैगाम है जो अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान की हदायत और रहनुमाई के लिए हमारे प्यारे आका खातमुल अंबिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया। आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक ज़िंदा थे सहाबा के लिए चलते फिरते नमूना और रहनुमा थे। अगर सहाबा को कोई मसला दरपेश होता तो आप आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वजाहत करवा लेते। जब आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसाल करीब था तो सहाबा को यही फ़िक्र खाई जा रही थी कि बाद में उनका क्या बनेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह महसूस करते हुए फरमाया, तुम्हें फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, मैं तुम में दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, जब तक तुम उन्हें थामे रखोगे हरगिज़ ना भटकोगे, वो हैं किताब अल्लाह और सुन्नत रसूल। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा कराम ने इस नसीहत पर अमल किया और उनके ज़रिया से कुरानी अनवार की इशात का सिलसिला जारी रहा। और इस बात में भी कोई शक नहीं कि बाद के बुजुर्गान उम्मत ने भी कुरान करीम की अपने अपने रंग में बड़ी खिदमत की। लेकिन ये कुरानी अनवार जिनकी ज़ियापाशुओं ने कुरून उला के मुसलमानों को
दीन और दुनिया की हसनात अदा फरमाईं, जिसकी मुताहर तालीमात ने वहशियों को इंसान, इंसान को बाखलाक इंसान और फिर इससे बढ़कर बाखुदा इंसान बना दिया। फिर वक़्त के साथ साथ मुसलमान इस चश्मा हदायत और इसकी पाकीज़ा तालीम को भूलते चले गए, और वो वक़्त भी आया जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस दौर के मुतालिक पेश गोई भी हरफन बहरफन पूरी हुई। याति अलन्नास ज़मानन ला यबका मिनल इस्लामी इल्ला इस्महू वला यबका मिनल कुरआन इल्ला रस्महू, के लोगों पर एक ज़माना ऐसा भी आएगा जब इस्लाम महज एक नाम के तौर पर रह जाएगा और कुरान सिर्फ़ एक रस्म के तौर पर, यानी मुसलमान महज नाम के रह जाएंगे और इस्लामी तालीमात पर उनका अमल ना होगा। वो बज़ाहिर कुरान करीम की तलावत करेंगे लेकिन वो उनके हलक से नीचे ना उतरेगा, यानी वो उसके मतलब से नाआशना होंगे। लेकिन इसके साथ ही आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह जुम्मा की आयत व आखरीना मिनहुम लम्मा यलहकु बिहिम की तफसीर फरमाते हुए हज़रत सलमान फ़ारसी के कंधे पर हाथ रख के उम्मत को बिशारत दी कि अगर ईमान सुरैया पर भी चला जाएगा तो इन में से और बाज़ एक शख्स या बाज़ रवायत के मुताबिक चंद अशख़ास उसे वापस ले आएंगे। बस ऐन उस वक़्त जब इस्लाम और कुरान पर चारों तरफ से हमले हो रहे थे, खुदा ताला ने एक मुतहर वजूद को अहले फ़ारस में से खड़ा किया, जिसने कुरान करीम, इस्लाम और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को सर नौ काम करने के जहाद का आगाज़ किया। ये वो जरीउल्लाह थे जिनका नाम हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी अलैहिस्सलाम था। आपने अल्लाह ताला के हुक्म और उज़्न से मसीह माऊद और महदी माऊद होने का दावा फरमाया। आप ही के मुतालिक आ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जब वो आएगा तो मालो दौलत लुटाएगा। बस आप अलैहिस्सलाम ने इस्लाम की हकानियत में कुरानी उलूम के वो खज़ाइन दुनिया के सामने पेश किए जो लोगों की नज़र से पोशीदा हो चुके थे। आप अज़ाला उहाम में फरमाते हैं, ये कुरान एक बेशकीमत माल है, सो इसको तुम खुशी से कबूल करो, ये उन मालों से अच्छा है जो तुम जमा करते हो। मौजूद सामेईन इकराम, जब खुदा ताला ने आप अलैहिस्सलाम को खिदमत इस्लाम के लिए खड़ा किया तो लाजिम था कि खुदा ताला आपके मुतहर दिल पर कुरानी अनवार की बारिश करता। बस हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम ने कुरान करीम के जो अनवार दुनिया वालों के सामने पेश किए, कोई नहीं था जो उनका मुकाबला कर सकता। बस कुरान करीम की हकीकी मार्फत मसीह माऊद और इमाम महदी के लिए ही मखसूस थी, और ये अज़ीम खिदमत हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम और आपकी जमात को ही अंजाम देनी थी। हाज़रीन जलसा, हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम और आपकी जमात की कुरान करीम के लिए खिदमात तो बेशुमार हैं, लेकिन इस मुख्तसर वक़्त में कोशिश करूँगा कि चंद एक पेश कर सकूँ। कुरान करीम की एक बड़ी खिदमत जिसकी तौफीक बानी सिलसिला अहमदिया को मिली, वो आप अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया कि कुरान करीम की कोई आयत मनसूख नहीं हुई। उस वक़्त के उलमा कुरान करीम के मज़ामीन को ना समझने के नतीजा में 1100 तक आयात को मनसूख ख्याल करने का ऐलान कर चुके थे। हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया कि कुरान मजीद बैना ही वही है जो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था, इसका कोई नुक्ता और शोशा भी तब्दील नहीं हुआ और ना मनसूख हुआ, ये अब भी उसी तरह काबिल अमल है जैसे पहले था और इसी तरह क़यामत तक रहेगा। कुरान करीम की एक और अजीम खिदमत जिसकी जमात को तौफीक मिली, वो ये है कि पहले मुफस्सरीन बाद आयात की ऐसी तफसीर करते थे जिससे अंबिया पर एतराज़ात वारिद होते थे। मसलन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुतालिक लिखा गया कि आप नाऊज़ु बिल्लाह झूठ बोले। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के मुतालिक लिखा गया कि नाऊज़ु बिल्लाह आप ज़ुलैखा के इश्क में मुबतला होकर शैतान के वरगलाने में आ गए, वगैरह वगैरह। लेकिन हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम और आपके खुलफा ने दीगर आयात कुरानी और अहदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में ऐसी मारकातुल आरा तफासीर बयान फरमाई कि कोई एतराज़ बाकी ना रहा। मसीह माऊद अलैहिस्सलाम के ज़ुम्मे और फिर आपके खुलफा के ज़ुम्मा, दरअसल सबसे बड़ा काम ही कुरान करीम की तालीमात को मुतारफ़ करवाना और फैलाना लगाया गया। चुनांचे बाकायदा दरस कुरान की सूरत में कुरान के मतालब और तफसीर बयान करने का तरीक हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में ही शुरू हुआ। हज़रत मसीह पाक अलैहिस्सलाम ने कुरान करीम और इस्लाम की सदाकत और बरतरी को साबित करने के लिए बराहीन अहमदिया जैसी अजीम किताब तसनीफ़ फरमाई, और दरअसल आपकी 80 से ज़ायद कुतुब और मलफूज़ात कुरान करीम की तफसीर पर ही मबनी हैं।
आप अलैहि सलाम की ज़िंदगी में और आपकी वफ़ात के बाद हज़रत खलीफ़तुल मसीह अव्वल दर्स कुरान देते रहे। हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी का भी यही दस्तूर रहा। आपकी तफसीर सग़ीर और तफसीर कबीर की 10 जिल्दें अपनी नौइयत की अनोखी और इलाही ताईद से बयान फरमूदा तफसीर के तौर पर गैरों से भी सिक्का मनवा चुकी हैं। हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने तफसीर कबीर का जो ख़ज़ाना रहती दुनिया तक हमारे लिए छोड़ा है वो अपनी मिसाल आप हैं। फिर हज़रत खलीफ़तुल मसीह सालिस रहमुल्लाह ताला ने अशात कुरान की स्कीम जारी फरमाकर दुनिया में कुरान करीम के कसरत अशात फरमाई। कुरान करीम के अंग्रेज़ी और उर्दू तराजम लाखों की तादाद में अशात करवाने के अलावा आपने तालीमुल कुरान क्लास का अजरा फरमाया ताकि इस क्लास से तालीम हासिल करके ये तुलबा वापस जाकर अपनी अपनी जमात के अहबाब को नीज़ गैरों को भी कुरान करीम के नूर से मुनव्वर करें। इसी तरह दौरे खिलाफत राबिया में अल्लाह ताला के फजल व करम से खिदमत कुरान की ऐसी ज़बरदस्त तारीख लिखी गई जिसकी नज़ीर दुनिया के किसी और खित्ता और किसी ज़माना में नहीं मिलती। अल्लाह ताला ने हज़रत खलीफ़तुल मसीह राबे रहमुल्लाह ताला को ऐसा मलका अता फरमाया कि आपने हज़ारों की तादाद में सवाल व जवाब की मजालिस मुनक्किद करके कुरान करीम की आयात की ऐसी ज़बरदस्त तफसीर फरमाई कि जिससे साइंस और मज़हब में कोई तज़ाद नहीं रह जाता। हाज़रीन कराम, कुरान करीम के अज़ीम शान खिदमत का यह खूबसूरत सिलसिला आज भी खिलाफत खामसा में जारी है। इस दौर में जहाँ कहीं तो कुरान करीम को जलाने की मज़मूम कोशिशें की जाती हैं तो कहीं शरिया लॉ के आड़ में इस्लामी तालीमात को बिगाड़ कर पेश किया जाता है और कहीं कार्टून्स बनाकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते बाबरकात की तौहीन करके मुसलमानों के जज्बात को भड़काया जाता है। आज भी मसीह मोहम्मदी का खलीफा लश्कर इस्लाम का सालार अपनी जमात की ऐसी रहनुमाई फरमा रहा है जिसकी नज़ीर सारी दुनिया में नहीं मिलती। हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अज़ीज़ के इरशाद के मुताबिक जमात अहमदिया जगह जगह कुरान करीम की नुमाइशें लगा रही है, पीस कॉन्फ्रेंसेस मुनक्किद कर रही है, पम्फलेट्स और ब्रोशर्स के ज़रिए से इसी तरह मीडिया के ज़रिए से सारी दुनिया में इस्लाम, कुरान और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के हक़ में कलमी और इल्मी जहाद कर रही है। फिर कुरान करीम की एक ज़बरदस्त खिदमत जमात अहमदिया MTA और इंटरनेट के ज़रिए कर रही है। MTA सिर्फ कुरानी और इस्लामी तालीमात पर मुश्तमिल प्रोग्राम पेश करने वाला दुनिया का वाहिद चैनल है और यह खिदमत भी दरअसल मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की जमात के लिए मुकद्दर थी। फिर इंटरनेट पर अल इस्लाम जमात की वेबसाइट है जिस पर कुरान करीम के तराजुम, तफसीर, तरतीलुल कुरान, यसनुल कुरान, इस्लाम और कुरान पर होने वाले एतराज़ात के जवाब का इस कदर मवाद मौजूद है जिसका मुकाबला कोई और वेबसाइट कर ही नहीं सकती। इसी तरह आप जमात यूट्यूब के ज़रिए को भी कुरान करीम और इसकी तालीमात को दुनिया में फैलाने के लिए इस्तेमाल कर रही है। बस जो भी टूल्स, जो भी रिसोर्सेज जमात को कुरान और इस्लाम की तालीमात फैलाने के लिए मयसर आते हैं जमात वो इस्तेमाल करती जा रही है। ब्रदर मिर्ज़ा इमरान साहब ने अपनी प्रेजेंटेशन में तफसील पे अल इस्लाम की वेबसाइट की का यूज़ और उसको मुतालिक बता दिया है तो उसकी तफसील में नहीं जाऊँगा। मौजूद सामीन, अब मैं इस अजीम खिदमत कुरान का ज़िक्र करता हूँ जिसके मुतालिक कुरान करीम और तमाम मुसलमानों का की ये राय थी, जिसके मुतालिक उलमाए कराम और तमाम मुसलमानों की ये राय थी कि कुरान करीम का तर्जमा नहीं करना चाहिए। तराजम कुरान के मुतालिक उलमा का फतवा यही था कि ये ना किया जाए। हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमुल्लाह ने आज से 1200 साल बाद हिंदुस्तान में फ़ारसी ज़ुबान में तर्जमा किया तो उनके ख़िलाफ़ भी फतवे दिए गए कि ये वाजिबुल कत्ल हैं। लेकिन हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम और खुलफ़ाए अहमदियत ने इस ख़्याल को रद्द किया, इसलिए कि इस्लाम एक आलमगीर मज़हब है और कुरान करीम दुनिया की तमाम अकवाम के लिए रहनुमा है। अगर लोगों को समझ ही ना आएगी तो वो उन तालीमात पर कैसे अमल करेंगे। बस जमात अहमदिया ने इस खिदमत का बीड़ा उठा लिया और आज अल्लाह ताला की ताईद और फ़जल से अब तक जमात अहमदिया दुनिया की 72 जुबानों में कुरान करीम के मुकम्मल तराजुम शाया कर चुकी है, जिनमें से अक्सर अल्लाहु अकबर, जिंदाबाद, जिंदाबाद। आज खुदा ताले की ताईद और फजल से अब तक जमात अहमदिया दुनिया की 72 जुबानों में कुरान करीम के मुकम्मल तराजुम शाया कर चुकी है, जिनमें अक्सर बड़ी ज़ुबानों के साथ साथ कई मुकामी ज़ुबानें भी शामिल हैं,
जैसे मोरी ज़ुबान, अफ्रीका, अलजज़ायर के बाज़ इलाक़ों में बोले जाने वाली ज़ुबानें, ये एक ऐसी अजीम शान खिदमत है जिस पर अशद तरीन मुखालफ भी सख्त हैरान होते हैं। मोहतरम अमीर साहब ने गालबन गुज़िश्ता मजलिस शूरा के दौरान या किसी और वक्त बताया कि एक दफ़ा एक गैरत जमात गैर मुस्लिम आया और जमात के ख़िलाफ़ बढ़ बढ़ कर बातें कर रहा था और कहता था कि तुम लोगों ने इस्लाम और कुरान के लिए क्या किया है। अमीर साहब फरमाते हैं कि मैं सुनता रहा, आखिर में उसे लाइब्रेरी ले आया और कुरान करीम के तराजुम दिखाए जो जमात अहमदिया ने किए हैं। कुरान करीम की ये अजीम शान खिदमत देख कर वो सख्त हैरान हुआ और अपने रवैये पर नादिम और शर्मिंदा हुआ। हाजरीन जलसा, जैसा कि मैंने कुछ देर कबल अर्ज़ किया, कुरान करीम की एक अजीम शान खिदमत जो आज जमात अहमदिया अपने इमाम खलीफतुल मसीह अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अज़ीज़ के इरशाद और ख्वाहिश पर सर अंजाम दे रही है, वो कुरान करीम की नुमाइशें हैं। ये कुरानी नुमाइशें, जिनका मकसद कुरान करीम की सही और ख़ूबसूरत तालीम को दुनिया तक पहुँचाना है, आज सारी दुनिया की जमातें मुख्तलिफ सतहों पर मुनक्किद करने की तौफीक अता पा रही हैं और जिनकी तरफ हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अज़ीज़ ने गुज़िश्ता साल अपने 25 मार्च के खुतबा जुमा में एक अमरीकी पादरी के कुरान करीम जलाने के मज़मूम वाक़या के बाद यूं तवज्जो दिलाई थी। हजूर अपने खुतबा में फरमाते हैं, हम अहमदी खुशकिस्मत हैं और हम खुशकिस्मत उसी तभी कहला सकते हैं जब हम अपनी ज़िंदगियों को कुरान करीम के हुक्मों के मुताबिक ढालने की कोशिश करें, दुनिया को दिखाएं कि देखो ये वो रोशन तालीम है जिस पर तुम्हें एतराज़ है, तभी हम आखरीन की जमात में शामिल होने का हक़ अदा कर सकते हैं। फिर जर्मनी जमात और कुरान करीम की नुमाइश के हवाले से फरमाया, दूसरे ममालिक की जमातें भी इस तरह की नुमाइशें लगाएं। मज़ीद फरमाया, इन नुमाइशों के लिए हॉल किराया पर लेकर काम किया जाए, क्योंकि बाज़ दफ़ा जब मसाजिद में नुमाइशें होती हैं इस्लाम के बारे में, क्योंकि गलत तासुर पर इतना पैदा हो कर दिया गया है कि एक खौफ बिलावजह का पैदा हो गया है दुनिया में, तो बाज़ लोग शामिल नहीं होते, तो अगर हॉल वगैरह किराए पर लिए जाएं, उसमें नुमाइश की जाए, कुरान करीम के तराजुम रखे जाएं, उसकी खूबसूरत तालीम के पोस्टर्स और बैनर बनाकर लगाए जाएं, खूबसूरत किस्म के डिस्प्ले हों वहाँ, तो लोगों की तवज्जो खींचेगा, ये मीडिया की तवज्जो भी इस तरफ होगी, तो ख़ास तौर पर हम अलहदा नुमाइशें करेंगे तो इसका बहर हाल ज़्यादा असर होगा। एक अहतमाम से अलहदा इंतज़ाम हो तो दुनिया को पता चलेगा कि कुरान करीम क्या है और उसकी तालीम क्या है। चुनांचे हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अज़ीज़ के इस इरशाद और ख्वाहिश के मातहत मोहतरम अमीर साहब ने तमाम जमातों को गुज़िश्ता साल मजलिस शूरा के मौके पर ऐसी नुमाइशें मुनक्किद करने की तरफ तवज्जो दिलाई। ये महज़ खुदा ताला का फ़ज़ल और एहसान है कि हजूर के इस इरशाद और ख्वाहिश के बाद जमात अहमदिया विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया भर में वो पहली जमात है जिसको कुरान करीम के मुतालिक ऐसी नुमाइश मुनक्किद करने की सआदत हासिल हुई। मोहतरम अमीर साहेब और हाजरीन जलसा, मैं आज अपनी गुजारिशात में जमात अहमदिया विक्टोरिया की मुनक्किदा कुरान करीम के इनकाद, कुरान नुमाइश के इनकाद, उसके नेक असरात और अल्लाह ताला के जिन फजलों और रहमतों का मुशाहिदा जमात अहमदिया विक्टोरिया ने किया, उनका मुख्तसर तज़किरा आपके सामने पेश करूँगा। सिडनी मरकज़ की मंजूरी से जुलाई 2011 में एक कमेटी बनाई गई। कोर कमेटी 8 अफराद जमात पर मुश्तमिल थी, जिसमें 2 लजना मेंबरात भी शामिल थीं और बाद में ज़रूरत के मुताबिक मज़ीद अफराद जमात भी कमेटी में शामिल होते रहे। इस कमेटी को हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अज़ीज़ और मरकज़ से डायरेक्ट हदायत भी मिलती रहीं। कमेटी के सामने लाहे अमल हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अज़ीज़ का वही खुतबा था जिसका एक हिस्सा मैंने आपकी खिदमत में पेश किया, और ये कोशिश की गई कि जिन अमूर की तरफ हजूर ने तवज्जो दिलाई है, यानी खूबसूरत डिस्प्ले हो, बैनर्स, पोस्टर्स, मीडिया, मस्जिद या सेंटर के अलावा कोई जगह वगैरह, तो बैना ही ऐसा प्रोग्राम मुरतब किया गया। चुनांचे कुरान करीम की ये बाबरकत नुमाइश मोरखा 3 दिसंबर 2011 बरोज़ हफ्ता एक यूनिवर्सिटी के कैंपस में मुनक्किद हुई। मुहिज़ और मुहिज़ अल्लाह ताला के फ़तल और एहसान, हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अज़ीज़ की दुआओं, मरकज़ की रहनुमाई, अहबाब जमात विक्टोरिया के तआवुन और कारकुनान की अनथक मेहनत से ये नुमाइश अल्हम्दुलिल्लाह हर लिहाज से कामयाब रही। इसमें 180 से ज़ायद गैरत जमात अहबाब ने शिरकत की। इसी तरह अमीर साहब के नुमाइंदे खसूसी के अलावा एडिलेड, कैम्ब्रा और सिडनी से भी मेहमान इस बाबरकत नुमाइश के लिए तशरीफ़ लाए। हुजूर के इरशाद के मातहत नुमाइश से कबल लोकल काउंसल्स,
متعدد اخبارات ریڈیو ٹی وی چینل سے رابطہ اور ٹی وی چینل سے رابطہ قائم کیا گیا، جس کے نتیجہ میں 8 اخبارات نے تصاویر کے ساتھ اس نمائش کے بارے میں خبریں اور انٹرویو شائع کیے۔ اسی طرح ایگزیبیشن سے قبل اور بعد میں 3 ریڈیو انٹرویوز نشر ہوئے، 2 مختلف ریڈیو چینلز پر نمائش کے سے قبل اناؤنسمنٹس کی گئیں، 1 ٹی وی انٹرویو بھی ٹیلی کاسٹ ہوا۔ ہم اس اہم نمائش کے بارے میں خاصے فکر مند تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ایک پریکٹس رن کے طور پر ایک منی ایگزیبیشن کا خود انتظام فرما دیا۔ وہ یوں کہ اصل ایگزیبیشن سے ایک ویک قبل 27 نومبر کو وکٹورین ملٹی فیت فیسٹیول کے دوران ہمیں اپنی نمائش کا کچھ حصہ میلبرن کے مشہور سینٹ کلڈا ٹاؤن ہال میں لگانے کا موقع مل گیا، اور اس طرح اس منی ایگزیبیشن کے ذریعے ہمارے لیے ریویو، پریکٹس اور سیکھنے کا انتظام اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا۔ ٹی وی انٹرویو کے ضمن میں اللہ تعالیٰ کے فضل کا نظارہ مشاہدہ کریں کہ ہم نے تقریباً تمام ٹی وی چینل سے قائم رابطہ کیا، لیکن مختلف وجوہات کی وجہ سے کسی بھی چینل نے کمٹ نہیں کیا۔ وکٹورین ملٹی فیتھ فیسٹیول کے دوران وہاں پر موجود ٹی وی کرو نے ہماری نمائش دیکھ کر خود ہی ہم سے درخواست کی کہ کیا ہم اس کی ویڈیو بنا سکتے ہیں، اور کہا کہ اگر کیا آپ اپنا انٹرویو ریکارڈ کروانا چاہیں گے، اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے ایک موقع فراہم کر دیا، جس کے نتیجے میں اسی وقت جماعت کا ٹی وی انٹرویو ریکارڈ کیا گیا، جو کہ 28 دسمبر کو چینل 31 پر نشر ہوا، جس میں جماعت احمدیہ کا پس منظر، قرآن کریم کی مختصر تاریخ اور قرآن کریم کی نمائش کے اغراض اور مقاصد کے بارے میں بتایا گیا۔ حاضرین جلسہ، اس پروگرام میں شامل ہونے والوں کی بڑی تعداد اخبارات میں آرٹیکلز پڑھ کر یا ریڈیو پروگرام سن کر آئی تھی، بلکہ ایک خاتون جو سینٹ کلڈا والی ایگزیبیشن میں شامل ہوئیں، جس کا ذکر میں نے ابھی کیا، تو وہ اگلے ویک خود بھی آئیں اور اپنی ایک دوست کو بھی ساتھ لے کر آئیں، اور جاتی دفعہ ان کو صرف ایک شکوا تھا کہ آپ نے اتنی محنت سے سب کچھ تیار کیا ہے، اتنی انفارمیشن ہے، یہ سب پڑھنے کے لیے وقت کم تھا، اور آپ آئندہ جب بھی ان بینرز اور پوسٹرز کے بروشرز یا پمفلیٹ بنائیں تو ہمیں ضرور بھجوائیں۔ اس قرآن ایگزیبیشن کے لیے جماعت احمدیہ وکٹوریہ کا شوق اور جوش و خروش بھی قابل دید تھا۔ جماعت کے ہر بچے، بوڑھے، مرد، عورت میں اللہ تعالیٰ کے اس پاک کلام یعنی قرآن کریم کی تعلیم کو لوگوں تک پہنچانے اور حضور ایود اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز کی خواہش کے مطابق اس نمائش کو منعقد کرنے کا ایک ایسا جذبہ تھا جس کا بیان الفاظ میں ممکن نہیں۔ نمونے کے طور پر چند واقعات پیش کرتا ہوں۔ جنرل سیکرٹری صاحب نے بتایا کہ ایک روز نماز جمعہ کے بعد جب ایگزیبیشن کے متعلق اعلان کر کے نکلے تو ایک بزرگ ناصر ان کے پاس تشریف لائے۔ ان کی عمر تقریباً 78 برس ہے، بڑھاپے اور بیماری کی وجہ سے چلنے میں بھی دشواری ہے، انگلش بھی نہیں بول سکتے اور اونچا سنتے ہیں، اور وہ جنرل سیکرٹری صاحب سے کہنے لگے، تم اس ایگزیبیشن کے متعلق اعلان کرتے رہتے ہو، میں نے بھی چند دعوت نامے لیے۔ ایک روز ایک چرچ چلا گیا اور وہاں 3-4 پادریوں کو یہ دعوت نامے دیے، پھر ایک سکھ فیملی کو جانتا ہوں، ان کے گھر گیا، ان سب کو یہ دعوت نامہ دیا، اور اسی طرح ایک سری لنکن فیملی ہے، ان کو بھی یہ دعوت نامہ دے کر آیا ہوں۔ اسی طرح انصار میں سے ایک اور بزرگ، جن کی عمر ماشاءاللہ 80 برس سے زائد ہے، کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ ہر صبح تیار ہو کر کچھ دعوت نامے ہاتھ میں لیتے ہیں اور گھر سے چلے جاتے ہیں۔ پوچھنے پر بتایا کہ اپنے علاقے کے گرد جتنے اسکول، کمیونٹی سینٹرز اور اسی طرح کے دیگر ادارے ہیں، وہاں جاتا ہوں اور ان کو یہ دعوت نامہ دیتا ہوں، اور اگر پرنسپل یا کوئی اور مل جائے تو اس سے اس موضوع پر بات بھی ہو جاتی ہے۔ اسی طرح ایک لجنہ ممبر، جن کو انگلش بالکل معمولی آتی ہے، ہر روز اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنے جاتی تھیں، اور وہاں اسکول کے پاس سڑک پار کروانے والے شخص کو دعوت نامہ دے کر آئیں، اور وہ شخص بعد میں اپنی فیملی کے ساتھ ایگزیبیشن میں شامل بھی ہوا اور بہت خوش ہوا، اور جاتے وقت یہ درخواست کر کے گیا کہ اگر آئندہ بھی آپ ایسا پروگرام منعقد کریں تو مجھے ضرور اطلاع دیں۔ اسی طرح دو اوورسیز اسٹوڈنٹس کے والدین کو جب اس قرآن ایگزیبیشن کا پتہ چلا تو انہوں نے اپنے بچوں کو کہا، تم نے اس پروگرام میں ضرور شامل ہونا ہے، اور کوشش کرو کہ کوئی ڈیوٹی بھی مل جائے، اور وہ ڈیوٹی چاہے وہ ڈیوٹی ٹوائلٹ ہی صاف کرنے کی کیوں نہ ہو۔ معزز سامعین کرام، یہ سب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم میں سے ہر ایک احمدی، خواہ وہ چھوٹا ہے یا بڑا، مرد ہے یا عورت، انگلش جانتا ہے یا نہیں، اگر صرف یہ سوچ کر کہ قرآن کریم اللہ کا پاک کلام ہے اور اس کی خوبصورت اور سچی تعلیم کو دنیا تک پہنچانے کی ہدایت ہمیں ہمارے آقا نے دی ہے، تو راستے اللہ تعالیٰ خود بخود کھولتا چلا جاتا ہے اور توفیق بھی دیتا چلا جاتا ہے، اور اس طرح ہر فرد
और इस तरह हर फर्द जमात इस नेकी में हिस्सा डालने वाला और इससे वाबस्ता बरकात और इनामात हासिल करने वाला बन जाता है। हाजरीन जलसा, ये तो महज़ अहबाब जमात के इखलास का तज़करा था। इसी तरह जो गैरत जमात इस प्रोग्राम में शामिल हुए, यकीनन अल्लाह ताला ने उनके दिल फेर दिए थे। उसमें शामिल होने वाले बास तो ऐसे थे जिन्होंने ख़ुद बताया कि हम तो ये सोच कर आए थे कि जाकर कुछ एतराज़ और शरारत करेंगे, लेकिन फिर ख़ुद ही कहते हैं कि यहाँ आकर और ये सब कुछ देख कर और इस्लाम की ये तालीमात देख कर हम खुद हैरान रह गए हैं कि ये तो और इस्लाम है, और हमें इस इस्लाम पर जो जमात अहमदिया मुस्लिम कम्यूनिटी पेश करती है कोई एतराज़ नहीं। इस कुरान नुमाइश में हिंदू, सिख, ईसाई, बुद्धिस्ट, ताओइज़्म और मुसलमान सभी शामिल हुए, और इसी तरह लोकल काउंसिल्स, मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट्स, पुलिस, यूनिवर्सिटीज़ और स्कूल से वाबस्ता अफराद भी शामिल हुए, बल्कि एक स्कूल टीचर और इसी तरह यूनिवर्सिटी की एशियन रिसर्च सेंटर की कोऑर्डिनेटर ये दरख्वास्त करके गईं कि आप ये लेक्चर और इसी तरह इस नुमाइश का कुछ हिस्सा हमारे स्कूल और यूनिवर्सिटी में भी लेकर आएँ ताकि इस्लाम और कुरान का सच्चा और हकीकी पैगाम और लोगों तक भी पहुँच सके। एक पादरी साहब आए, उनके हाथ में एक किताब थी जिसमें इस्लाम और आन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर कई एतराज़ात थे, लेकिन कहने लगे कि जो इस्लाम आप पेश करते हैं उस पर मुझे कोई एतराज़ नहीं, बल्कि दूसरे मुसलमानों और मीडिया का पेश करदा इस्लाम पर एतराज़ है। उन्हें बताया गया कि हम वो इस्लाम पेश करते हैं जो आन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल कबल इस दुनिया में लाए थे और जिसकी अहया के लिए अल्लाह ताला ने इस दौर में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को खड़ा किया है। एक मेहमान कुरान मजीद में मौजूद सांसी हकायक और आइंदा ज़माने की पेशगोइयों पर मुश्तमिल पोस्टर को बड़े निहमाक से देखते रहे, फिर ड्यूटी पर मौजूद एक दोस्त को साथ लिया और एक एक पोस्टर पर गए और उनकी तफसील पूछी। जब उन्हें बताया गया कि ये सारी बातें आज से 1400 साल कबल अरब के एक उम्मी पर अल्लाह ताला ने वहीं फरमाई और फिर कुरान करीम के ज़रिए क़यामत तक के लिए उनको महफूज कर दिया, तो वो सख्त हैरान हुए और कहने लगे कि ये यकीनन खुदा का कलाम है। वो एक स्पिरिचुअल सोसाइटी के प्रेसिडेंट थे और कहने लगे कि मैं जाकर अपने ग्रुप को बताऊंगा कि किस तरह इस ज़माना की ऐजादात के बारे में, पेशगोइयाँ और सांसी हकायक के बारे में इल्म कुरान में मौजूद है। फिर एक साहेब गालबन कुर्द ज़ुबान के थे, वो कुरान करीम के तराजुम जो डिस्प्ले किए गए थे उन्हें देख कर कहने लगे कि इनमें कुर्द तर्जुमा नहीं है। ड्यूटी पर मौजूद एक खादिम उन्हें लैपटॉप पर ले गया और अलिस्लाम पर सर्च की तो कुर्दिश ज़ुबान में तर्जुमा मिल गया। इससे वो दोस्त बहुत खुश हुआ। मुसलमान ख्वाह वो अहमदियों के बारे में जैसे भी जज्बात रखते थे, जमात अहमदिया की कुरान करीम के लिए इज़्ज़त, अकीदत और मोहब्बत को देख कर इंतहाई मुतासर हुए और अक्सर ने कहा कि हम जमात अहमदिया कुरान करीम की अजीम खिदमत कर रही है और ज़रूरत इस अमर की है कि दीगर मुसलमान भी ये करें। एक सिख ग्रुप भी आया हुआ था, उनके प्रेसिडेंट साहब हैरान थे, कहने लगे एक छोटी सी कम्युनिटी के वॉलंटियर्स ने बग़ैर किसी काउंसिल वगैरह की फंडिंग के ये सब कुछ किया है, ये नामुमकिनात में से लगता है। मोहतरम अमीर साहब और मौजूद सामेईन, इस नुमाइश में कुरान करीम की आयात की पेंटिंग्स जो लजना ने तैयार की थी, इसी तरह कुरान करीम की कैलीग्राफी के नमूने जो जमात के एक दोस्त ने तैयार किए थे, बैनर्स, पोस्टर्स, फिर 40 ज़ुबानों में कुरान करीम के तराजुम के डिस्प्ले रखे गए, अल्लाह ताला के सफाती नामों के डिस्प्ले, कुरान करीम की आयात के ज्वेलरी डिस्प्ले, फिर बुक स्टॉल और इसी तरह इंटरेक्टिव मीडिया का एक सेक्शन था जिसमें एक टीवी पर कुरान करीम के मुतालिक एक डॉक्यूमेंट्री और तीन लैपटॉप्स पर अहमदिया वेबसाइट, इस्लाम में कुरान करीम की सर्च और दूसरे रिसोर्सेज के बारे में डिस्प्ले थे। इसी तरह एक सेक्शन जमात के तारुफ के एक बड़े पोस्टर और हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की एक बड़ी तस्वीर पर मुश्तमिल था, और ना सिर्फ ये चीज़ें बहुत खूबसूरती से तैयार की गई थी बल्कि इनके डिस्प्ले भी इंतहाई खूबसूरत और मुतासर कुन थे। इस कुरान एग्जीबिशन में दाखिल होते हुए ही जो पहला एहसास किसी के दिल में पैदा होता था वो यही था कि ये तमाम काम इंतहाई इखलास और वफा के साथ अपने अल्लाह ताला और उसके कलाम की इज़्ज़त की खातिर इंतहाई मेहनत और खूबसूरती से किया गया है।
वो पूरा माहौल हर आने वाले के लिए एक अजीब असर करता था। और इसी तरह हम लोगों को हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अजीज़ के इरशाद पर अमल करने की भी तौफीक मिली कि कुरान करीम की खूबसूरत तालीम को खूबसूरत रंग में पेश करें। चलो अब दो तीन मिनट है। उस रोज़ सुबह एक अफ्रीकन मुसलमान दोस्त नमाज के लिए तशरीफ़ आए और कुछ देर के बाद घर वापस गए और अपनी बीवी और बच्चों को साथ लेकर आए। नमाज देखकर दोनों मियां बीवी इंतहाई मुतासर थे, बल्कि उनकी बीवी फरते जज्बात से रो पड़ी और कहने लगीं, मुझसे मेरे मज़हब यानी इस्लाम के बारे में कई सवाल पूछे जाते हैं जिनका जवाब मैं नहीं दे सकती। देखें यहाँ कितने खूबसूरत तरीके से इस्लाम और कुरान करीम की तालीमात को पेश किया गया है। उन्होंने सब काम करने वालों को बहुत दुआएँ दीं। इसी तरह एक नौ अहमदी बहन कहने लगी, मुझे फ़ख्र है कि मैं अहमदी मुसलमान हूँ और ये कि मैंने अहमदी होकर कोई गलती नहीं की। अल्लाह करे कि मेरे वालदैन और दीगर अजीज़ भी इस नूर को पहचाने और अहमदियत यानी हकीकी इस्लाम के दायरा आफियत में आ जाएं। हाज़रीन मजलिस, मैं आज आपके सामने जमात अहमदिया विक्टोरिया और इस एग्ज़िबिशन की तारीफ़ करने के लिए खड़ा नहीं हुआ, बल्कि अल्लाह ताला की उन फ़जलों और रहमतों और उसकी उन मोहब्बतों की दास्तान बयान करने के लिए खड़ा हूँ जिसके लिए अल्लाह ताला ने इस ज़माना में अपने प्यारे मसीह की जमात को चुन लिया है, जिसके क़याम का मकसद ही अल्लाह ताला के पाक कलाम की इज़्ज़त, खूबसूरती और तालीमात को दुनिया तक के सामने पेश करना है। मैं आपके सामने ये अर्ज़ करने के लिए खड़ा हूँ कि जब हम खलीफा वक्त के इरशाद की तामील करते हुए, अतात करते हुए, खुदा के खलीफा के बताए हुए रास्ते पर चलते हैं तो तमाम ज़मीनी रोकों, अपनी कम इल्मी और वसाइल की कमी के बावजूद अल्लाह ताला वो काम खुद अपने फरिश्तों के ज़रिए करवाता चला जाता है। और फिर कहाँ अल्लाहु अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदाबाद जय। और फिर काम करने वालों की दिलजोई के लिए अपनी मोहब्बत और इनामात के नज़ारे भी दिखाता चला जाता है। इस नुमाइश के दौरान हम बाकायदा हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अजीज़ और मरकज़ को दुआ और रहनुमाई के खतूत लिखते रहे और रिपोर्ट भी भिजवाते रहे। इस दौरान हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अजीज़ की तरफ से दुआ, हौसला अफजाई और रहनुमाई के बहुत ही प्यारे दो खतूत मौसूल हुए। चुनांचे नुमाइश से चंद रोज़ कबल हमें हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अजीज़ की तरफ से एक ख़त मौसूल हुआ। उसमें आपने फरमाया, ठीक है इसी तरह की नुमाइशें दीगर शहरों की टाउन हॉल और लाइब्रेरी में भी मुनक्किद करें। देखें हजूर ने 25 मार्च के खुतबा में अमूमनी जमातों को इरशाद फरमाया था कि हॉल किराए पर लें, हॉल लें। इसमें हजूर ने हॉल बुक कराने को कहा था, लेकिन हमें ख़त में टाउन हॉल और लाइब्रेरी के लिए हुक्म फरमाया। और अल्लाह का करना देखें कि दोनों नुमाइशें, एक विक्टोरिया के मशहूर टाउन हॉल्स में और दूसरी एक यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी के सामने मुनक्किद करने की तौफीक अता मिली। फिर एक वाक्या जो कोशिश वाक़ात चंद और हैं लेकिन उसको मैं ख़त्म करता हूँ। आखिरी वाक्या जो है उसको फिर एक वाक्या जिसके बारे में जब भी सोचता हूँ अल्लाह ताला की हमद और शुक्र से दिल भर जाता है और अपने ज़िंदा खुदा और खिलाफत की खुदा ताला की तरफ से होने के ईमान बढ़ता चला जाता है। और किस तरह ईमान इस बात पर तकवीत हासिल करता चला जाता है कि खलीफा वक्त का वजूद हमारे लिए सरापा दुआ ही दुआ है। हर वक्त अल्लाह ताला से हमारे लिए खैर ही खैर मांगता रहता है। और किस तरह खुदा ताला खुद ही अपने खलीफा के ज़रिए हमारी रहनुमाई के रास्ते खोलता चला जाता है और किस तरह हमारी खौफ और तकलीफ़ की हालतों को अमर और सुकून में बदल देता है। एग्ज़िबिशन से चंद रोज़ कबल किसी अरबी मुसलमान का फ़ोन आया। वो जमात पर बहुत से एतराज़ करने के बाद कहने लगा कि अगर तुम हकीकी इस्लाम और कुरान का पैगाम पहुँचाने की कोशिश कर रहे हो तो अपने आप को अहमदी मुसलमान क्यों कहते हो, क्यों सिर्फ मुसलमान नहीं कहते, ये सुन्नी शिया अहमदी वगैरह फ़िरके क्यों हैं। फिर कहने लगा, मैं आऊँगा और मैं रेडियो प्रोग्राम भी करता हूँ तो उसमें भी यकीनन मैं बात करूँगा। जिसकी तरफ से कुछ फ़िक्र भी हुई और उसके सवालों का जिस तरह मुमकिन हुआ मुनासिब जवाब भी दिया गया। क्या आप मेरा यकीन करेंगे कि इस एग्ज़िबिशन से तकरीबन 10 घंटे कबल 2 दिसंबर को हजूर अय्यदुल्लाह ताला बिन नसरुल अज़ीज़ ने जो खुतबा इरशाद फरमाया उसका आगाज़ ही हजूर ने गैर अहमदियों के इसी एतराज़ से किया जो ये अरब मुसलमान कर रहा था। और हजूर ने अपने खुतबा में अच्छी तरह खोल खोल कर इसका जवाब समझा दिया जिससे सारी फ़िक्र और परेशानी जाती रही। तो क्यों ना दिल बार बार अल्लाह ताला की हमद के तराने गाए, क्यों ना सारा वजूद और वजूद का ज़र्रा ज़र्रा उसके हजूर सरबा सजूद हो जाए। किस तरह उसने खुद ही कदम कदम पर हमारी रहनुमाई के सामान मुहैया कर दिए।
अब खाकसार आखिर में हज़रत खलीफतुल मसीह सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की एक पुरदर नसीहत जो कि इसी सिलसिला में है आपके सामने रखता है। आप फरमाते हैं, ऐ पढ़ने वालों मैं आपसे कहता हूँ, कुरान करीम पढ़ाने और अमल करने के लिए है। बस इन नोटों में अगर कोई खूबी पाओ तो उन्हें पढ़ो, पढ़ाओ और फैलाओ, अमल करो, अमल करवाओ और अमल करने की तरगीब दो। यही नूर, यही एक ज़रिया इस्लाम के दोबारा अहया का है। ऐ अपनी फ़ानी औलाद से मोहब्बत करने वालों और खुदा ताला से उनकी ज़िंदगी चाहने वालों, क्या अल्लाह ताला की इस यादगार तोहफ़ा की रूहानी ज़िंदगी की कोशिश में हिस्सा ना लोगे? तुम उसको ज़िंदा करो वो तुमको और तुम्हारी नस्लों को हमेशा की ज़िंदगी बख्शेगा। उठो, अभी वक्त है, दौड़ो के खुदा की रहमत का दरवाज़ा अभी खुला है। अल्लाह ताला आप लोगों पर भी रहम फरमाए और मुझ पर भी, कि हर तरह बेबस और बेकस और पुरशिकस्ता हूँ। अगर मुजरिम बने बगैर उसके दीन की खातिर खिदमत कर सकूँ तो उसका बड़ा एहसान होगा। बहावाला सवाने फजल उमर जल्द सोम सफ़ा 168। बस ए मसीह मऊद के ग़ुलामों, आपकी मोहब्बत का दावा करने वालों, तुम कहाँ हो? तुम हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम और उनके खुलफा की आवाज़ पर लबैक कहो, आगे बढ़ो और कुरान करीम की खिदमत में अपनी हर मताक अज़ीज़ को पेश कर दो। इस आवाज़ को जो सुनो जो कुरान करीम से उठ रही है, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा के बाद इस ज़माना में फिर ये आवाज़ बुलंद हो रही है। मन अंसारिया इल्लल्लाह, खुदा के करीब ले जाने वालों कामों में कौन मददगार होगा? तुम इस आवाज़ को सुनो और लबैक कहो, नहनु अंसारुल्लाह के नारे इतनी बुलंद आवाज़ से लगाओ कि ज़मीन व आसमान गूंज उठे, और इस खलूस से आवाज़ बुलंद करो कि ज़मीन का ज़र्रा ज़र्रा थर्रा उठे। तुम कुरान करीम के नूर से अपने सीनों को मुनव्वर करो। तुम कुरान करीम के नूर से अपने सीनों को मुनव्वर करो और फिर इस कायनात को उसके नूर से ऐसी हसीन बना दो कि तारीकी का नामो निशान मिट जाए। खुदा करे कि लोग कुरान करीम की कदर को पहचाने, हर दिल में कुरान करीम का इश्क पैदा हो और हर साहिब दिल इसकी बरकात से नवाजा जाए। आमीन। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आखिर में मोहतरम मीर साहब, ये इस कुरान एग्जीबिशन से मुतालिक 3-4 मिनट की एक वीडियो प्रेजेंटेशन है जो MT ऑस्ट्रेलिया ने रिकॉर्ड की थी, वो पेश खिदमत है आपके लिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अच्छा, वो बसन इसकी पार्टी नहीं की दिया तो नहीं इसके मंजूर का The President of the Community in Victoria, Mr. Sumter DeVere, gave an introduction of the exhibition and welcomed the guests. While Dr. Umar Shahab Khan, National Secretary of the League, highlighted the noble teachings of the Holy Quran to the guests. He also drew attention of the audience on the similarities between the Holy Quran and other holy scriptures. He mentioned that it was part of faith of all Muslims to believe in all other divine scriptures. The keynote speech was delivered by Mr. Malik Mahan, entitled Introduction to the Holy Quran. It included a lecture on the history of compilation of the Quran and the proof that Quran is the Word of God. Following this, a brief address was given by the state members of Parliament, Mr. Luke DeMello, followed by the local councillors, Mr. Wayne Smith and Mrs. Amanda Stepler. Mr. Bakhtar Nassar, a friend of the interfaith community, was also invited to share his remarks. Later, another session was held, followed by State Member of Parliament, Ms. Judith Fraley's address. Throughout the day, the guests kept on coming and visited various sections of the exhibition. The main hall was decorated with banners. Beautiful calligraphies were set up on several benches. A display of jewelry items, including alay salla rings, attracted crowds of guests.
A separate area with different translations of the Holy Quran was set up in a unique style. Three impressive mountain-shaped white cabinets with arch panels were lined at the back of the hall. Each arch held a translation of the Holy Quran, along with a card displaying the language of the translation. Another distinct section was set up to display the beautiful name of the Lady. The art gallery was erected in another hall, which contained various paintings made by Ahmadi women. This section was very popular amongst visitors. Another section had three interactive media stations. A video presentation ran throughout the day. All guests were served with refreshments throughout the day. The exhibition was a great success. It has set a benchmark for the rest of the demand in Australia to organise similar exhibitions in their states. Fear of Victoria, Australia, held its first Quran exhibition in Melbourne on 3rd December 2011. It was held at Chisholm College. The exhibition was well publicised and हाँ अभी अनाउंसमेंट है और अनाउंस के बाद फिर दुआ, दुआ के बाद फिर इंशाल्लाह सेशन ख़त्म होगा। तो उसे आपसे पहले मैं ऐलान करूँ। मुकर्रम मोहतरम अमीर साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुह। अमीर साहब, छोटा सा तोहफ़ा जमात की मस्जिद के लिए पेश खिदमत है। खुदा करे ये हकीर सा नज़र आना बारिश का पहला कतरा बने और लाजना एमाउल्ला ऑस्ट्रेलिया के लिए ये बारिश की पहला कतरा बने। इंशाल्लाह ऐसा ही होगा। हमारी एक बहन ने मेलबर्न की एक लाजना ने अपने अपनी तरफ से कुछ इसमें सोने की जो ज्वेलरी है वो पेश किया है और अपने लिए और अपने बच्चों के लिए दुआ की दरख्वास्त की है। आए अब अनाउंसमेंट जो है वो करें। अस्सलाम वालेकुम। देयर आर थ्री अनाउंसमेंट्स। Those people in this announcement is from Nazim accommodation and transport. Those people who require transport at departure to a train station or airport, could they please contact Ikhlaq Ahmed Sahib before time? तो जिन लोगों को transport चाहिए वापस जाते हुए airport के लिए या train station के लिए या bus के लिए, तो वो Ikhlaq Ahmed Sahib से वक्त से पहले राबता करें। और सेकेंड अनाउंसमेंट इज़ फॉर फर्स्ट फॉर लजना एज दे हैव ऑलरेडी बीन इन्फॉर्म दैट इन केस देर इज़ एन अलार्म इन द खिलाफा सेंटेनरी हॉल डजन मैटर इट्स अ फॉल्स अलार्म और इट्स अ करेक्ट अलार्म दे नीड टू वेकेट द बिल्डिंग एज सून एज पॉसिबल एंड द असेंबली पॉइंट फॉर लजना इज़ इन द फ्रंट कार पार्क नियर देयर सिक्योरिटी और रिसेप्शन मार्क ही। तो लजना को जैसे पहले भी बताया गया है कि अगर कोई फायर या इमरजेंसी होती है तो अलार्म सही हो या गलत हो उन्होंने फौरन हॉल को खाली करना है और उनका असेंबली पॉइंट जो है वो लजना की जो रिसेप्शन मार्की है उसके सामने कार पार्क है। इसी तरह इस हॉल में जो लोग बैठे हैं उनके लिए अनाउंसमेंट यही है कि अगर यहाँ पे कोई इमरजेंसी होती है या फायर होती है तो आपके लिए दो एग्ज़िट्स हैं, एक हॉल के पीछे और एक जहाँ बैठे हैं आपके पीछे, तो दोनों एग्ज़िट्स को इस्तेमाल करें। और मर्दों के लिए जो असेंबली पॉइंट्स है वो मर्दों का रिसेप्शन जो सिक्योरिटी चेक पॉइंट है उसके आगे जो कार पार्क है वो है। और आखिरी अनाउंसमेंट ये है कि अहमदिया इंजीनियर्स एंड आर्किटेक्ट्स एसोसिएशन की मीटिंग कल 12:30 बजे रखी है अजहर रेहान खान साहब ने, तो तमाम लोगों से दरख्वास्त है कि उसमें शिरकत करें। जज़ाकल्लाह। शुरा के मतलब क्या अनाउंसमेंट है, है? कितनी बजे शुरू होगा? नमाज के बाद। अच्छा, उस वक्त तो छुट्टी है, है? अच्छा 45 मिनट तो ठीक है, चलने फिरने के लिए चाहिए। अच्छा आप दुआ कर लें।
Pakistan was on it. Amin. Jazakumullah. ये जो है ना